देख किस्मत, तुझे क्या लगा तू जीत गई? मुझे हल्के में मत लेना। चाहे मुझे 1 साल, 2 साल, 10 साल या 100 साल ही क्यों न लग जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं रिवॉर्ड हासिल करके रहूंगा और एक दिन बनूंगा विज़र्ड किंग और पूरी दुनिया को ये प्रूव कर दूंगा। अगर हौसला है तो हर चीज मुमकिन है, भूलना मत। मैंने हार नहीं मानी है, यू नो। देख किस्मत, तुझे क्या लगा तू जीत गई? मुझे हल्के में मत लेना। चाहे मुझे 1 साल